सर गर्दन तो पहले सही थी, हाँ। बट वो सर जब सरसों का कट्टा उठाया था ना, वो एकदम मतलब वेट से भी ज़्यादा था। ज़्यादा वजन उठाने के वजह से देखो गर्दन कितनी मुड़ रही है, मुड़ा के दिखाओ। सर अब ये इधर पे तो इतनी हो रही है। इतनी मुड़ रही है, दोनों साइड से इतना, ठीक है। आफ्टर फर्स्ट सेशन देखना कितना रिलीव होता है, ठीक है। मूवमेंट को दिखाएंगे। इस साइड मोड़ो, मोड़ो। इधर तो दर्द नहीं हो रहा, बट नहीं हो रहा? नहीं, इस साइड में तो रेंज बढ़ा, हाँ। देखो लाइव चल रहा है, ठीक है। अभी मैंने बहुत कुछ ज़्यादा नहीं किया, मुश्किल से 1 मिनट का ट्रीटमेंट किया है, रेंज ऑफ मोशन बढ़ चुका है। अभी मैं आपको इतना दिखा रहा था उंगली से, है ना। अब आप मोड़ के देखो, पूरा मोड़ो। अब देखो ये उंगली मेरी किधर को जा रही है, मैं इसके माध्यम से चल रहा था। अब देखो इधर देखो, काफ़ी है। अभी और मोड़ते हैं और भी करते हैं मोबिलाइजेशन, ठीक है। बिल्कुल।